आज मैं आ गया हूँ वृंदावन की गलियों में और आज मैं लेकर आया हूँ ये बड़ा सा होली टैंक। लेकिन अभी रंग नहीं बरसेंगे, पहले सब लोग तैयार हो जाओ। अच्छा, सब लोग तैयार हो जाओ क्योंकि अब शुरू होने वाली है असली होली। 3, 2, 1 चलो टैंक चालू करो। अरे भाग क्यों रहे हो, होली है भाई। आज ट्रैक्टर वाले टैंक से रंग बरसने वाले हैं। आज पूरा वृंदावन रंगों में नहाने वाला है। चलो अब पूरे वृंदावन में निकलते हैं। देखो ये रहा मेरा ट्रैक्टर होली टैंक। आज जहाँ जहाँ ट्रैक्टर जाएगा वहाँ वहाँ रंगों की बारिश होगी। अरे भागो मत, आज कोई नहीं बचेगा। ट्रैक्टर बस अब तो पूरा वृंदावन रंगीन हो गया। ऐसी होली आपने पहले कभी नहीं देखी होगी। हैप्पी होली।